الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة فلنولينك قبلة ترضى قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ سب پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافی روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بدرہا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم دے بعد عزیز القدر حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن مجید فرقان حمید دی معروف آیت مبارکہ دا حصہ تلاوت کرنے دا شرف حاصل کیتا اس آیت مبارکہ دے زمن دے اندر مفسرین نے ایک بڑا معروف واقعہ لکھے جدو ہجرت فرما کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ تشریف لے کے آئے تو صحابہ کے بعد رضوان اللہ علیہم اجمعین اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ بیت المقدس قبلہ اول وال چہرہ کر کے نماز ادا کردے سن مدینہ طیبہ دے یہودیاں نے مسلمانوں نو اتانا دیتا کہ تسی نواں دین لے کے آئے ہو نواں مذہب لے کے آئے ہو تہاڈا دین بھی علیحدہ کتاب بھی علیحدہ نبی بھی علیحدہ مگر تسی ساڈے یہودیاں دے قبلے وال یتنی بیت المقدس وال چہرہ کر کے نماز پڑھ دیو تو تہاڈا دین نبی کتاب سب کچھ علیحدہ ہے تے اپنا قبلہ بھی علیحدہ بنا لو یہ بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی سماعت تک پہنچی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مسجد بنی سلیم جنوں مسجد قبلہ تین بھی کہندے ہیں اس مسجد دے اندر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ظہر دی نماز ادا فرما رہے صحابہ دے نال ایک رکعت ادا فرما لی دور کا تا ادا ہو گئی تیسری رکعت نبی کریم ادا فرما دے تے نبی کریم دا ارادہ اے بنیا کہ یا اللہ اے یہودی میرے غلاماں نوں تھانے دے رہے ہیں
ਤੁਹਾਡਾ ਦੀਨ ਨਬੀ ਕਿਤਾਬ ਅਲੈਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਕਿਬਲਾ ਵੀ ਅਲੈਦਾ ਬਣਾ ਲਓ ਤੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਕਾਬਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਦਾਦੀ ਇਬਰਾਹੀਮ ਖਲੀਲੁੱਲਾ ਨੇ ਇਤਨੇ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਬਣਾਇਆ ਉਸ ਕਾਬੇ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕਿਬਲਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨੀਅਤ ਤੇ ਇਰਾਦਾ ਫਰਮਾ ਕੇ ਖਿਆਲ ਫਰਮਾ ਕੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੈਯਦ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜਦੋਂ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਬਣਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਯਾਰ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, ਕਿਬਲਾ ਬਦਲਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮਗਰ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਕੌਣ ਹੈ ਦੀਵਾਨੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਪਣਾ ਰੁਖ ਅਨਵਰ ਉਠਾ ਕੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਦੇ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਜ਼ਮੀਨ ਵੱਲ, ਕਦੇ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ, ਕਦੇ ਜ਼ਮੀਨ ਵੱਲ। ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਦਾਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦੌਰਾਨ ਨਮਾਜ਼ ਆਪਣੇ ਵਾਹ ਮਹਬੂਬ ਉਤੇ ਵਹੀ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾਈ। ਪੜ੍ਹੀਏ ਕੁਰਾਨ, ਬੜਾ ਬੜਾ ਦੂਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਹਬਾਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਸਰਗੋਦੇ ਵਾਲੇ, ਓਕਾੜੇ ਵਾਲੇ, ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਤੋ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਜਾਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਮੈਂ ਮੁਖਤਸਰ ਵਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੁੱਕੇ ਆਪਣੇ ਮੌਜੂਦ ਨੂੰ ਸਮੇਟਣਾ ਹੈ, ਵਕਤ ਇੰਤਹਾਈ ਖਲੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਆਪਣੇ ਉਨਵਾਨ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਦ ਨਰਾ ਤਕੱਲੁਬ ਵਜਹਿਕ ਫਿਸ ਸਮਾ وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਸਮਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖਣਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਦ ਨਰਾ ਤਕੱਲੁਬ ਵਜਹਿਕ ਫਿ ਸਮਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਮਲਾਇਕਾ ਵੀ ਤੇਰੀ ਅਦਾ ਵੱਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਤੂੰ ਆਸਮਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖ ਰਹੇ, ਸਾਰਾ ਜਗ ਰੱਬ ਵੱਲ ਵੇਖਦਾ ਏ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਦਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਪਿਆ ਵੇਖਣਾ ਵਾ। ਅਰਜ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾ ਕਾਫਿਰਾਂ ਮੇ ਨਾ ਮਾਰਿਆ, ਯਹੂਦੀਆਂ ਮੇ ਨਾ ਮਾਰਿਆ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕਿਬਲਾ ਵੀ ਅਲੈਦਾ ਬਣਾ ਲਓ। ਅਰਜ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਵੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਕਾਬਾ ਸਾਡਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕਿਬਲਾ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮਸ਼ਰਕ ਵੱਲ ਚਿਹਰਾ ਕਰ ਲਏ, ਮਗਰਿਬ ਵੱਲ ਕਰ ਲਏ, ਸ਼ਮਾਲ ਜਾਂ ਜਨੂਬ ਵੱਲ ਕਰ ਲਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਦਰਗਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿੱਧਰ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਏ ਆਪਣਾ ਚਿਹਰਾ ਤੂੰ ਫੇਰ ਦੇ, ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਫੇਰ ਦੇ, ਚਿਹਰਾ ਬਦਲ ਸੋਹਣਿਆ। ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ, ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਤੇਰਾ ਮਹਬੂਬਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਚਿਹਰਾ ਫੇਰ। ਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਸਾਡਾ ਇਰਾਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਲਈ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਯਾਰ ਨੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਵੇਖਿਆ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਏਡੀ ਜਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਫਵੱਲੀ ਵਜਹਕ ਸ਼ਤਰਲ ਮਸਜਿਦ ਅਲ ਹਰਾਮ, ਫਿਰ ਹੁਣ ਹੀ ਸੋਹਣਿਆ ਮਸਜਿਦ ਹਰਾਮ ਹੁਣ ਹੀ ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਚਿਹਰਾ ਕਰੋ। ਦੋ ਰਕਾਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਬੈਤੁਲ ਮਕਦਸ ਵੱਲ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਹੁਣ ਰੁਖੇ ਅਨਵਰ ਨਾਲ ਦੋ ਰਕਾਤਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਦਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਫਰਮਾ ਤੀਸਰੀ ਰਕਾਤ ਵਿੱਚ, ਦੋ ਰਕਾਤਾਂ ਬੈਤੁਲ ਮਕਦਸ ਵੱਲ ਤੇ ਦੋ ਰਕਾਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ। ਨੌਜਵਾਨੋ ਇਹ ਤਾਂ ਬਾਤ ਹੋ ਗਈ ਮੁਕੰਮਲ ਕਿ ਕੌਣ ਦੇ ਵਾਲੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੁਖ ਅਨਵਰ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਿਆ, ਬਦਲ ਲਿਆ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਹਾਬਾ ਪਿੱਛੇ ਪੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ, ਔਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਮੁਫਸਰੀਨ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਸਹਾਬਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਦੀਨਾ ਤੈਯਬਾ ਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਖਬਰ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੁਖ ਫੇਰ ਲਿਆ ਜੇ ਕਾਬੇ ਵੱਲ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਪਣੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰੇ ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਕਰ ਲਏ, ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਕਰ ਲਏ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜਦੋਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੁਖੇ ਨਵਰ ਫੇਰਿਆ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੀ ਸਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਰੁਖ ਫੇਰ ਲਿਆ, ਪਰ ਹੈਰਤ ਦੀ ਬਾਤ ਵੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੀਆਂ ਸਫਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੁਖ ਫੇਰ ਲਿਆ? ਪਤਾ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਰੱਬ ਦੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸ
यार दा वेखदे सन उन्हें वेख्या यार ने रुख बदल आए उन्हें काबा भी नहीं वेख्या उन्हें बैतुल मकदस भी नहीं वेख्या उन्होंने अपने रुख यार दे पीछे फेर ले नौजवानों के साहब ने रुख फेरे अल्लाह ने भी तरदा हा कह के दसिया कमली वालिया असा ते रहमत वसानिया ने भावे बैतुल मकदस होवे भावे काबा होवे सुने असा ते रहमत वसानिया ने सुने जिधर तेरा मुख हो जाए असि रहमत उधर ही वसा देवांगे पता चलिया ना अहमियत काबे दी है ना अहमियत बैतुल मकदस दी है अहमियत मुहम्मद मुख दी है जिधर यार दा चेहरा हो जावे रब दियां रहमतां उधर ही तुर पैंदियां थोड़ा हौला बोलो बार आवाज ना जाए माफल होंगी तो मैं कहना चलो भाई लंगर मिलेगा पर जो मैं भाई लंगर गर्म खा के आया करो है उच्चा बोलो सुभान अल्लाह जेड़ा हजूर दे लंगर दे पलदा वो बोली जावे सुभान अल्लाह मेरे नबी ने फरमा अल्लाह रोजाना काबे ते 120 खास रहमत नाजल फरमा दे कितनिया फिर बोलिया जी कितनिया 120 खास रहमत नबी करीम ने फरमा अल्लाह रब्बुल इज्जत काबे ते रोजाना बरसा दे नबी करीम अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया इन्हां विचों 60 रहमत उन वास्ते जिहड़ा काबे दा तवाफ करदे ने अल्लाह सारे दे नसीब अज करे 40 उन वास्ते जिहड़े हरमे काबा दे अंदर नमाज अदा करदे ने और 20 रहमत सिर्फ उन वास्ते जिहड़े सिर्फ काबे दे हरम च बैठ के सिर्फ काबे नूं तकदे रहंदे ने 120 खास रहमत अल्लाह की सब तो छोटी रहमत की पहचान ये कि जिद ते अल्लाह अपनी सब तो छोटी रहमत कर दे अल्लाह उसकी जिंदगी के सारे गुनाह माफ फरमा देता है काबे ते अल्लाह बरसांदा 120 खास रहमत पढ़े लिखे बाप तशरीफ फरमाओ 120 खास रहमत पैतले बैतुल मकदस ते वसदियां होणगियां यकीनन वसदियां होणगियां क्योंकि किबला सी सारे नबियां दा किबला पर जो ही यार दा मुख फिरिया ते रहमतां भी नाल ही तुर पईयां ओ यार दा मुख फिरन दी देर है बस ओ 120 खास रहमतां जिहड़ियां पहले बैतुल मकदस ते पईयां वसदियां सन यार दे मुख दे नाल नाल ही काबे वल टुर पईयां ओ काबे वल टुर पईयां पता लग्या रहमतां दा रुख उधर हो जांदा जिधर मुहम्मद दा मुख होवे उच्चा बोलिया जे सुभान अल्लाह अज मौजू है काबे दा भी काबा कौन है वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख फेरिया ते ओ जिहड़े पिछले सहाबा सन उन्हां भी रुख फेर लिया उन्हें नहीं आख्या कमली वाले नमाज दे पूरी पढ़ ली बाद मशवरा कर लवांगे काबा किन्नो बना रहे किबला किन्नो बना रहे हजरत अलामा अलूसी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी मोहब्बत की बात लिखी है आप फरमा देने के मुकर्रबीन दा किबला मुकर्रब अल्लाह दे जेड़े करीबी ने मुकर्रबीन दा किबला आप फरमा देने अर्शे इलाही है हर एक दा अपना अपना किबला होंदा है किबला दा मतलब होंदा है जिहत की मतलब जिहत दा मुराद कि जिधर इंसान तवज्जो करे मिसाल दे तौर ते असीं की कहने मुंह तरफ काबा शरीफ या किबला शरीफ सिर्फ मुंह तरफ काबा शरीफ है जेड़ा काबे नू सजदा करे काफिर हो जाता है क्योंकि काबा ते एक इमारत एक कमरा है पत्थर दा असी काबे नू सजदा नहीं करते मुंह काबे वाल करने आ सजदा रब नू करने आ वो जेड़ा मुंह करिए ना जिस तरफ उन्हों किबला किया जाता है यानी तवज्जो दा मरकज उन्हों किबला किया जाता है अलामा अलूसी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि मुकर्रबीन दा किबला यानी उन्हां दा काबा उन्हां दे तवज्जो दा मरकज अर्शे इलाही है रूहानी जीन दा मरकज उन्हां दा किबला
कमली वाले दा किबला काबा है पर अलामा उस अलूसी इस तो अगली मोहब्बत दी बात लिख गए। आप तफसीर रूहुल मानी दे अंदर इरशाद फरमा देने के अल्लाह फरमांदा कमली वालिया आ जेड़ा काबा है ना ए तेरे जिस्म दा किबला है तेरी रूह दा किबला मेरी जात है ते मेरा किबला तेरी जात है। इदा ए मतलब नहीं कि अल्लाह यार वल मुंह करके नमाज पढ़ दे कि अल्लाह यार नु किबला नहीं नहीं अल्लाह फरमाता कमली वाले तेरी तवज्जो दा मरकज मेरी जात है ते मैं तकदा तेरे वल रहना मेरी तवज्जो दा मरकज तेरी जात। उनको पूछे तो मैं कुरान पढ़ देना ताकि बात होर ज्यादा आसान हो जाए कि अल्लाह दा किबला यानी अल्लाह दी तवज्जो दा मरकज कमली वाले यानी अल्लाह हर वेले यार वल वेखदा है हर वेले यार वल वेखदा है। सुनिए कुरान अल्लाह ने रिजा फरमाया वस्बिर लि हुक्मि रब्बिका फइन्नक बिआयुनिना। अल्लाह ने फरमाया कमली वाले आओ एक काफिर पत्थर मार देने सुनया सबर करी जा फइन्नक भी आयो ने ना सुने तो मेरिया अखियां दे विच वसना है मेरिया अखियां दे विच वसना है नौजवान पता चले आओ सारी कायनात दा किबला काबा है मुसलमान दा किबला काबा है कमली वाले दे जिस्म दा किबला भी काबा है मेरे नबी दी रूह दा काबा ते किबला अल्लाह दी जात अल्लाह फरमांदा फ इन्ना कभी आयो ने ना सुने मेरिया तवज्जो हाथ दा मरकज मेरिया कुदरत दिया निगाहां दा मरकज तेरी जात हर वेले मैं तेरे वल वेखदा रहना। अल्लाह ने फरमाया सुनया हर वेले मैं तेरे वल वेखना तू मेरी अखियां दे विच वसना है। नौजवानो काबा बड़ी अजमत वाला है ओदे उत्ते 120 रहमतां वसदियां ने पर काबे दे उत्ते रहमतां वसदियां ने कमली वाला ओ काबा है जेड़ा आप रहमतुल लिल आलमीन बन के आया ओदे उत्ते रहमतां वसदियां ने काबे दे उत्ते रहमतां वसदियां ते जेड़ा आप रहमत सुभान अल्लाह। अच्छा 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 जेड़ा रब दी तवज्जो दा मरकज है ते काबा रब दा घर है ते जे रब दी तवज्जो दा मरकज ते किबला मुहम्मद दी जात है फिर काबे दा किबला मुहम्मद दी जात नहीं होवेगी सुभान अल्लाह। भाई जे घर वाले दा किबला मुहम्मद है ते घर दा किबला मुहम्मद नहीं। मैं कहती थी मेरा मौजू है काबे दा आला हजरत ने फरमाना हाजी आओ शहनशाह का रोजा देखो काबा तो देख चुके अब काबे का काबा देखो ओ काबे दा काबा मैं सुनावा लगा किवें काबे दा काबा है मतलब है कि काबे दी जेहत मुस्तफा वाले काबे दी तवज्जो भी मुस्तफा वाले जे कमली वाले अपना रुख कर लेंदे मशरिक वाले किबला उधर असा इधर मुंह करके नमाज पढ़नी सी जे सरकार कर लेते मरी जे पहाड़ा वाल रुख असा भी इधर ही करके पढ़नी सी जे सरकार दा रुख अनवर फिर जांदा जनूब वाल तो यकीनन असा इधर मुंह करके नमाज पढ़नी सी पर हुजूर ने रुख फेरया काबे वाल पता लग्या काबे नु काबा बनाया कमली वाले वरना काबा काबा बन सकता हजारा साल उस काबे नु बनया हो गए इस काबे नु किबला ते बनाया मेरे कमली वाले और तरदा हा ने दसया कि मर्दी यार दी पे चल दी है अल्लाह ने भी पाबंद नहीं कीता कि महबूबा तू इधर चेला कर पर मैं तरदा हा जिधर मर्जी तेरी है सोने तो रुख फिर असि काबा फेर देने
हुण मैं अगली गल दसां काबे दा काबा किवें दो सहाबी पे एक दूजे नाल गल्लां पे करदे इक कहण लगा यार जदों फजर दी नमाज पढ़ने ना नबी पाक दे पिछे बड़ा लुत्फ आंदा है जो इशा की नमाज पढ़ाने जहरी नमाज किरात बुलंद आवाज ना फरमाते ने बड़ा लुत्फ आंदा है मगर आ जिहड़ियां विच दो नमाजा ने ना ज़ुहर ते असर ये चुके सिर दी नमाजा इन्हां विच किरात बुलंद आवाज नाल नहीं कीती जांदी ते पता नहीं की पढ़ देने चुप करके पढ़ देने ते दूसरे साहबी पहले नु की फरमा देने पढ़ देने कुरान पढ़ देने आखा जी मां भी पीछे खड़ा होना ते तू भी पीछे खड़ा होना तीनों की में पता पढ़ देने फरमा तेरा ते नहीं पता पर मैं नमाज इंज पढ़ना जो नमाज मैं हजूर पीछे पढ़ता होना ना ते रब दी नमाज पढ़ दिया ना मैं वेखदा हजूर वल होना ते हजूर कुरान पढ़ दे होंदे ने ते हजूर दी ना दाढ़ी हिलदी होंदी है असी की करने हैं मुंह तरफ ओहरे की कर दे सन नमाज रब दी ते मुख यार वाल ला चला पीरे बाहु दे दरबार ते थोड़ा होर औला बोलो नजर ना लग जाए तुहानु जिहड़ा हाथ नहीं ना चुकदा नाल दा बंदा फड़ के चुक के बोलो सुभान अल्लाह आरे बाजे सुल्तान ने उहना दा काबा ते किबला दसे आओ आ फरमा देना ना दा ईमान है सी के मुर्शिद मक्का ते तालिब हाजी फिर काबा इश्क बनाया हुसैन वारी तवाफ विकीता अजे दिल मिलने ते आया हो विच हुजूर सदा हर वेले असी करिए हज सवाया ओ मुर्शिद होवे बाहो जेड़ा लोलो विच समा उना दा ईमान के मुर्शिद मक्का ते तालिब हाजी ते काबा इश्क बनाया हो नौजवानों नबी करीम अलैहि सलातो सलाम दे गुलाम सहाबा दी नमाज़ां वेखो उना यार ने काबा बना लिया उना यार ने किबला बना लिया नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना बुखारी शरीफ दी हदीस पाक के सरकार एक दिन एक कबीले दी सुलह करान गए नबी करीम अलैहि सलाम सुलह करावन गए ते लेट हो गए सहाबा इधर नमाज वास्ते तैयारी करके बैठे हूं तुहानू याद है कि इमाम मस्जिद लेट हो जाए ना ते लोग मुड़ मुड़ बार बार वेखदे ने क्योंकि साढ़े को नमाज वास्ते जरा वेला थोड़ा होंदा मस्जिद बैठने वास्ते साडा दिल दर घट लगदा है मस्जिद विच वैसे मोमिन दा मस्जिद च इंज दिल लगदा है जिवें मछली दा पानी च लगदा है ते मुनाफिक मस्जिद च इंज जल्दी जल्दी दौड़ना चाहंदा जिवें परिंदा पिंजरे च कैद होवे ना तो फड़फड़ांदा है मुनाफिक मस्जिद च इंज रहंदा है ते मोमिन मस्जिद च इंज रहंदा है जिवें मछली पानी च रहंदी है सुकून दे अंदर लोग मुड़ मुड़ के वेख देने के इमाम मस्जिद जल्दी आवे मगर सहाबा क्यों मुड़ के वेख रहे जल्दी आवन ते दीद करिए इतने सहाबा सन सहाबा किसी होर सहाबी नूं क्यों नहीं आख्या कि नमाज पढ़ाओ अबू बकर सिद्दीक नूं क्यों आख्या पता चलिया सहाबा नु पता सी कि मुहम्मद दे बाद जेड़ा मुहम्मद दे मुसल्ले दा वारिस है वो अबू बकर सिद्दीक
सहाबा नु कमली वाले गल दसी सी ना कि मेरे बाद जेड़ा मेरा नायब है मेरा खलीफा है जेड़ा खलीफा है बिला फसल है जेड़ा पहला खलीफा है जेड़ा मुहम्मद दा नायब है मुहम्मद दे मुसल्ले दा वारिस है वो सिद्दीक ही है। वैसे इतने सुभान अल्लाह कहनी बन दी सी शबे मेराज 124,000 नबी सन ते जिब्रील ने कमली वाले दा दामन पकड़ के मुसल्ले ते खड़ा किया 124,000 कमोवेश नबियां चुक नबी नहीं बोलिया कि कमली वाले असी भी नबियां तू ही नबी है और रब नु भी कह सकते सन या अल्लाह असी भी नबियां ए भी नबी है हाला नबी नबूवत च मुहम्मद दे शरीक ने वो भी नबी कमली वाला भी नबी हक बनता सी बोल सकते सन पर नहीं बोले क्योंकि नबियां मान लिया कि जिब्रील तू खड़ा कीता ते रब दे हुक्म ना कीता ए नबियां दा इमाम है नबिया के मुसले से जिन्होंने जिब्रील खड़ा कर दे कोई नबी नहीं बोलता मस्जिद नबी के मुसले से जिन्हों कमली वाला खड़ा कर दे कि जुर्रत ही बोल जाता मेरे नबी ने सिद्दीक किसी की जुर्रत ही बोले जिन्हों कमली वाला अपने मुसले से खड़ा कर दे सहाबा ने अर्ज की हजूर नमाज पढ़ाओ हूँ सैयदना सिद्दीक अकबर नमाज पढ़ा रहे अगे सिद्दीक पिछे नबियां दा इमाम वैसे सुभान अल्लाह कहो तो लुत्फ आ जाए मैं जिहड़ी गल समझाना चाह रहा असीं कहने आ पिछे नमाज पढ़दे वेख्या सरकार आ गए अच्छा हुण उहनूं किवें पता लगा हजूर आ गए उह ते नमाज रब दी पढ़दा सी पर मेरा ईमान है कि जदों ना सांस ते सांस च हवा ते हवा च नबूवत दी खुशबू गई ना नमाज पढ़दे पढ़दे हुण सहाबी रसूल ने नाल दे नूं कोनी मारी के इधर हजूर आ गए नमाज पढ़ाई जा रही सहाबा दा ख्याल अबू बकर नूं तसीए पिछे कमली वाले आ गए हुण सहाबा ने अपने हाथ ते हाथ मारे अबू बकर पिछे कमली वाले आ गए ने कमली वाले आ गए ने अबू बकर नमाज पढ़ी जा रहे नमाज पढ़ी जा रहे नौजवाना जिहड़े वेले सहाबा दी तालियां दी ते हत्थां ते हाथ मारन दी आवाज ज्यादा आई अचानक अबू बकर ने नमाज पढ़दे आई ते मुड़ के नबी पाक वल वेखे नबी वल वेखे नमाज पे रब दी पढ़दे ने मुड़ के नबी वल वेखे ते बाबा बुल्ले शाह दी रूह तड़प गई ते आ फरमांदे ने नमाज पढ़ा के मैं तैं वल वेखा ते मैनू काबा भुल गया ई याद रहना सौम सलाता ये कोई यार दा फिकर प्याई नमाज पढ़दे सिद्दीक ने नबी वल वेखिया मुसल्ला छड़ के पीछे आ रहे नबी करीम ने फरमाया अबू बकर नमाज पढ़ाई जा सिद्दीक फिर पीछे आ रहे हजूर ने फरमाया मैं कहना पढ़ाई जा सिद्दीक फिर पीछे आ गए नबी करीम मुसल्ले दे कोलों के नमाज मुकम्मल कराई नमाज पढ़ के फरमाया अबू बकर यार मैं आख्या सी पढ़ाई जा सिद्दीक दियां चीखा निकल गईयां अर्ज की दी कमली वालिया तेरे अगे खलो के अबू कहाफा दा पुत्र नमाज किवें पढ़े सुने तेनू पिछा किवें करा अर्ज की दी कमली वालिया जे तेनू छड़ के नमाज पढ़ी जावा मेरी नमाज भी टुट जानी सी मेरा रब नाल रिश्ता ही टुट जाना
तेनों छड़ के नमाज पढ़ी जावां। मैं कोई ओना चूते नहीं ना जेड़े कहते नमाज से नबी का ख्याल आवे तो नमाज नहीं आती। मैं तो उन्होंने विचू हाँ जिन्हों का ईमान एवे तेरा ख्याल ना आवे तो होंगी नहीं। सुन्नी मां का पुत्र बोले सुभान अल्लाह। हुण तुसी नमाज पढ़नी है ते कोई आ गया कि चौरी साहब सलाम अलैकुम ते की आखोगे वालेकुम सलाम बोलोगे नमाज बोलो यार पता लग गया दुनियादार सलाम आखे तो उन्होंने सलाम का जवाब दईए या नमाज पढ़ दे सलाम करिए नमाज टुट जाती है नमाज नहीं होती। अतहियात की पढ़ दो अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयू व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनियादार नु सलाम करें हुंदी नहीं मुहम्मद नु ना करें हुंदी नहीं। बोलिया जे सुभान अल्लाह। कमली वाले नु नमाज दे विच सलाम ना करे तेरी नमाज ना होवे। पता चले आए सारा किबला काबा कमली वाले दी जात है। वरना मैं एक सवाल पेश कर देना मेनू अर्ज मैं अर्ज करना तुम्हारे सामने ये जड़ा काबा है ये कमरा ही है ना एक पत्थरों का ते जे काबा अपनी जगह ते ना होवे मिसाल के तौर पर लोगों ने बड़ी मरतबा काबे को शहीद करके दोबारा बनाया तो जब काबा शहीद हो जाता सी तो इमारत नहीं सी ना रहती दीवारों ते नहीं सन रहती उदो फिर लोग किधर मुंह करके नमाज पढ़ते सी क्योंकि काबा तो है ही नहीं क्योंकि काबा तो अपनी जगह तो शहीद कर दिया गया लोग किधर चेहरा करके नमाज पढ़ते सन। यकीनन काबे वाली रुख करके नमाज पढ़ते सन। पता लग गया कि वह मकान का ना काबा नहीं जेड़े मुकाम ते जगह ते काबा बनया कमरा बनया वह जगह का ना काबा है वह मुकाम का ना काबा है कमरे का ना काबा नहीं अल्लाह ने फरमाया फरिश्ते मिट्टी लेके आओ सफेद रंग दी मैं अपने यार दा जिस्म पाक बनाना है मट्टी ल्यांदी गई सी काबे दे मक्के दे दरमियान जिहड़ी जगह ना काबे दा बतन अज जिवें इंसान दे जिस्म दे दरमियान नाफ है ना इंज काबा पूरी जमीन दे दरमियान च नाफ दी तरह है। ते काबे दी जड़ी नाफ है ए काबा ते दुनिया दी कायनात दी नाफ है ना मगर काबे दी जड़ी नाफ है उस मुकाम तो मट्टी नबी पाक दे वजूद दे अतहर वास्ते लई गई इत्थों नबी पाक दा वजूद बनया सी जिदे वाल लोग सजदा करते ने ना वो जगह च मुहम्मद दा वजूद बनया सी। गल मैं कर दित्ती है समझ बाद च जा आ दे ओ जिधर दुनिया मुंह करके सजदे करदी है ना उस मट्टी दे नाल वजूदे मुस्तफा बने हैं। गिरामी कदर हजरात एवें नहीं मुस्तफा दी आमद हुई ते काबा झुकया। हजूर दे दादा जी फरमांदे ने मक्का बेदा तवाफ पे करदा सा ते काबा ना मुकाम इब्राहिम वल झुकया पे जावे ते चूंकि आप दा हजूर दा घर भी उधर ही सी झुकया जावे फरमांदे ने मैं हैरान हो क्या क्या काबा सारी कायनात तेरे वल झुकदी है तू किधर झुकना है ते काबे ने आख्या जी मेरा नाम काबा है बैतुल्लाह है मैंने बनाया इब्राहिम खलीलुल्लाह ने जिन्हें मजदूरी की थी इस्माइल ज़बीहुल्लाह है जिन्हें नक्शा बनाया वो जिब्राइल अलैहि सलाम है ते जिन्हें बनवाया वो आप अल्लाह है ते इधर मैं क्या उन्हें सजदे करा इधर मैंने बसान ते पाक करने वाला आ गया हबीबुल्लाह बंदा मरदा पाकिस्तान दफन किधरे होर जाके कीता जांदा है बंदा मरदा किधरे दफन किधरे होर हुंदा क्यों जिहड़ी मट्टी नाल बने उस मट्टी च दफन हुंदा है ते जे सरकार उस मट्टी नाल बनने जिहड़े काबे विच होए ते हुजूर दफन फिर मदीने क्यों होए
हो सकता किसी के ज़हन च ख्याल आ जाए कोई सवाल कर दे, असल च नबी का मुकाम आम बंदे वर्गा नहीं ना। नबूवत वास्ते अल्लाह ने कुछ तख्सीसात रखिया ने, कुछ खसूसी शैवा रखिया ने। अल्लाह फरमा सोना है जे तेन काबे दे विच दफन किया ना, ते लोगा कहना है ना मुहम्मद दे मिजार ते मुहम्मद दी कबर नू ते कमली वाले नू शान मिली है काबे च दफन होने की वजह तो। फरमा सोना है तू मदीने डेरा ला ना ते दुखां नू दसां काबे दी वजह तो मुहम्मद नू शान नू नहीं मिली, ये तो मुहम्मद ने रुख काबे वल किया सी तां काबे नू शान मिली। जिन्हों शान मिली मुहम्मद की वजह तो मिली है, मुहम्मद की वजह तो शान नहीं मिली। यार यारां जुदा ते दूर ते नहीं ना करीदा, ते अल्लाह ने अपना घर बनाया काबे विच, यार नू पैदा कीता काबे दे गवांढ विच, 53 साल रखिया यार नू मक्के, आखरी 10 साल फरमाया सोणिया मदीने डेरे ला। या अल्लाह क्यों यारां नू ते दूर करीदा ही नहीं, अपना घर काबे ते मक्के विच, यार दा घर मदीने 350 मील दूर। फरमाया सोणिया लोग हज करन आउणा है, ते जे तेरा घर भी मेरे घर दे करीब रहा ते लोग आखणा चलो हज करन आया जांदे आ नबी नू मिल जाइए। फरमाया ना ना सोणिया तू ला ना ओ दूर करके मदीने डेरे, मैं वेखां मैनू मिलन केड़ा आउंदा, मेरे यार नू मिलन केड़ा जांदा है, मैं वेखां मेरे यार नू मिलन केड़ा जांदा है। कौन जांदा मेरे यार दा इरादा लैके मेरे बाही दीयां ज़ियारत करन वास्ते। गिरामी कदर हज़रात काबा झुकिया हदीसे बाग के जांदा, मेरे नबी ने फरमाया कयामत दा दिन आवेगा काबा दुल्हन की तरह सजाया जाएगा, काबा अर्ज करेगा या अल्लाह सारी जिंदगी तेरा कमली वाला मेनू वेखन आउंदा रिहा है, अज इजाजत दे मैं अपना काबा वेख के आवां, मैं कमली वाले दी दीद करके आवा, काबा दुल्हन दी तरह सज के कमली वाले दी बारगाह दे अंदर आवेगा, हजूर परेशान बैठे होणगे काबा अर्ज करेगा कमली वाले क्यों दुखी हो, मेरे आका फरमानगे काबा अज उम्मत गुनाहगार है अल्लाह बड़े जलाओं दे अंदर है, मैं परेशान हां मेरी उम्मत दा की बनेगा, जे काबा अर्ज करेगा कमली वाले दुखी ना हो, माशर दे मैदान च ऐलान करा दियो जेड़े जेड़े तुहाडे गुलाम ने मैनू एक बारी वेखे आए ओ मेरे पर्दियां दे नाल लटक जावे, मैं जन्नत च चलिया खिच के सारे नू नाल लै जावा। हजूर फरमान के काबा जिन्ना तेनू वेखे आए उन्हां नू ते तू जन्नत च लै जाएगा, जिन्ना मिस्कीना ने नहीं वेख्या उन्हां गरीबां दा की बनेगा, ते काबा कहेगा सुनिया जिन्ना मैनू वेख्या है उन्हां नू मैं लै जाना, जिन्ना नहीं वेख्या उन्हां नू तुसी लै जाया। काबे दा तवाफ किया मेरे नबी ते काबे वल वेख के हुजूर पता की फरमाते ने काबा, मैं मफहूम अर्ज करे हुजूर काबे वल तवाफ करके काबे नूं फरमाते ने काबा नाज ना करी कि मुहम्मद ने तेरा तवाफ किया है। फरमाया मुहम्मद दे गुलाम ते मोमिन दे ईमान नाल वध के तेरी कीमत नहीं। की फरमाया कि मोमिन दे ईमान तो ज्यादा तेरी कदर, मोमिन दे ईमान ते मोमिन दी कदर तेरे नाल ज्यादा है। पता क्यों? अल्लाह ने काबे नूं बैतुल्लाह आख्या कि मेरा घर पर इत्थे वसदा नहीं अल्लाह, पर जद आई ना मोमिन दी वारी ते अल्लाह फरमाया मैं किधरे नहीं समांदा पर मैं मोमिन दे टुटे दिल च समा जाना वा। हजरत ख्वाजा बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अखां च खून जारी हो गया, वजदानी कैफियत थोड़ी देर के बाद जब दुरुस्त हुए ना हालत ते मुरीदां अर्ज कीती हुजूर ये केड़ी हालत है। फरमाया मैं रूहानियत दी परवाह करदिया खुदा दे अर्श ते पहुंच गया सां, ते मैं अर्श नूं जाके आख्या ऐ अर्श इलाही मैं सुनिया अब रहमान नूं अलल अर्श इस्तवा कि अर्श दे उत्ते खुदा रहिंदा है, खुदा इत्थे वसदा है, ते मैनूं मेरे रब दी ज़ियारत करा। काबे अर्श ने पुछया कि तू कौन है? फरमाया मैं बा यज़ीद हां, ते काबे ने ते अर्श ने आख्या कि बा यज़ीद फिर वापस चला जा
क्योंकि तेनू ते अल्लाह ने एक बारी फरमाया मैं अर्श ते वसना, मैनू रब रोज 70 बार कहंदा मैं बायजीद दे दिल विच वसना। नबी पाक दे सहाबी हजरत सईद बिन मौला नमाज पे पढ़दे, इमाम बुखारी ने हजरत उबई बिन काब दे मुतलक भी ये वाकया लिखा। नबी करीम गुजरे ते हुजूर ने फरमाया सईद बिन मौला जरा मेरी गल सुन, नमाज पढ़दे वेख ले सहाबी नु फिर फरमा रहे ने मेरी गल सुन, उबई बिन काब नमाज पढ़े ते हुजूर गुजरते फरमाया उबई बिन काब जरा मेरी गल सुन। इमाम बुखारी फरमाते ने जब हुजूर ने आवाज दी ना तो उबई बिन काब ने नमाज पढ़ देना ए इंज मुड़ के ना तो हुजूर वाल वेख, फिर रुका बेवल करके नमाज पढ़ दे रहे, नमाज मुकम्मल की सईद बिन मौला दे वाके च ओ भी आ गए, उबई बिन काब दे वाके च ओ भी आ गए। अर्ज की या रसूल अल्लाह तुसा आवाज फरमाई सी ते मैं हाजिर हां, फरमाया मैं उदू बुलाया सी हुन क्यों आयो, अर्ज की नमाज पिया पढ़दा सा जी। नबी पाक ने फरमाया इस वास्ते नहीं आया कि नमाज पढ़ रहा सा जी या रसूल अल्लाह, हुजूर फरमाया तू कुरान दी आयत नहीं सुनी या रसूल अल्लाह, केड़ी हुन हुजूर ने कुरान दी आयत पढ़ी, ये आखो सुभान अल्लाह ते मैं भी यो पढ़ा भाई, थोड़ा और जोर लगा के बोलिया जे सुभान अल्लाह। औलाद वाली ने फरमाया अल्लाह फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबु लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दाकुम लिमा युहयीकुम, अल्लाह फरमाता है ईमान वालो जब मेरा कमली वाला बुलावे आ जाओ, जे खाना खांदे हो फिर भी आ जाओ, खड़े हो फिर भी आ जाओ, बैठे हो आ जाओ, नमाज पढ़दे हो आ जाओ। फुकहा ने फरमाया कि बंदा नमाज पढ़दा हो वे कमली वाले बुलाने नमाज छड़ के आ जाए, जिथे सरकार भेजन चला जाए आके नमाज नवी शुरू ना करे, बल्कि जिथे छड़ के गया उठे शुरू कर लवे। अर्ज की कमली वाले आओ जे मैं नमाज छड़ के आ जांदा शरीयत दा कायदा ते खुली आए काबे वल सीना फिर जाए नमाज टुट जांदी है। अर्ज की आला जे कमली वाले दी आवाज पे आवा ते नमाज टुट जाएगी, अल्लाह फरमाया नहीं टुटदी मेरा यार बुलावे आ जा। अर्ज की आला काबे वल सीना फिर जाएगा, फरमाया नमाज जिवें टुटे काबे वल फिर गया है पर सीना काबे दे काबे वल हो गया। अल्लाह फरमाता नमाज पढ़दे आ मेरा यार बुलावे नमाज पढ़नी है तो क्या ना मुंह तरफ ते काबा नजर ते नहीं आ रहा पर काबे दा फैज मिल रहा। इथे बह के मदीने वाल मुंह करियो नु मोहम्मद दा फैज नहीं मिलदा, मिलदा है फैज ध्यान ते कमली वाले वाल करे। अल्लाह फरमांदा है यार बुलावे नमाज छड़ के आ जा, बस मेरे यार दी गल ना टाली मेरे महबूब दे बारगाह च आ जा, फिकर ना करी काबे वालों सीना फिर गए। ये तो तुहानू याद है ना हजरत उस्मान ने गनी नूं सुलह करन भेजिया मेरे नबी ने, जदों सुलह हुदैबिया दे मौके ते सरकार ने फरमाया जा उस्मान इन्हां जरा मक्के दे काफिरां नाल गल कर, हजूर ओ मुकामे हुदैबिया ते सहाबा नाल बैठे ते सहाबा कहन लगे यार रसूल अल्लाह उस्मान किड्डे नसीबां वाला है, जांदा भी काबा वेख के जावेगा आउंदा भी वेख के आवेगा तवाफ भी कर लवेगा। हजूर फरमाया मेरे बाज मेरे उस्मान ने काबे वाले वेखना भी नहीं, उस्मान ने गनी वेखे नहीं। काफिर कहन लगे उस्मान तेरे नबी नु असां मक्के नहीं आंदे ना उमरा नहीं करन देना, जे तू आ गया सबब ना मैं नबी दा पैगाम लेके जांदा काबा वेख जाई। पर मैं केड़ा काबा आखे आ काबा, फरमाया इनू ते मैं बचपन दा जानना, पर इस काबे दी अजमतां दसण वाला यार ते ओ मक्के दे बाहर बैठा है। फरमा तुहानू कदे इश्क नहीं ना कीता पता नहीं, आपने फरमाया जे कमली वाले कदे मेरे नाल आंदे
दसना सी इश्क की है एक तवाफ मददुल्ला दे करना सी दो रसूलुल्ला दे करने सन ते दुनिया नु दसना सी सर मुर्शिद दा ए बैखाना काबा हज जरूरी करिए आए तकवा रखे महबूबा चल तबारा लिए कदू कमली वाले फरमा बिलाल काबे दी छाते चढ़ जाओ ते जुहर दी अजान पढ़ बिलाल काबे दी छाते अजान पढ़ रहे उलमा फरमा दे रहे बिलाल भी ख्याल आवेगा सहाबा भी सोच आवेगा काबे वाल मुंह करके अजान पढ़ी दिया बिलाल काबे दी छत ते खड़ा है किधर मुंह करके नमाज पढ़ी जा रहे हैं सहाबा ने देखा यो वे गाँव के बिलाल अजान पढ़ी जा रहे हैं जिधर जिधर कमली वाला टुरी जा रहे हैं बिलाल उधर उधर मुड़ी जा रहे हैं मुड़ी यार बलवे की अजान पढ़ी के नाले दसे आप दर मुर्शिद जा ए भाई खाना काबा نبی کریم جدو نماز پڑھ دے سن اے جڑا امام مسجد تسی دیکھ رہے ہو نماز پڑھ تو فوری بعد امام مسجد جڑا ہوندا ہے او عوام وال چہرہ کر لیندا اے حضور دی سنت ہے نماز تو فوری بعد سلام پھیرن تو فورن بعد امام مسجد نو چاہیے دے کہ او اپنا رخ دائیں یا بائیں پھیر کے دائیں یا بائیں اپنا رخ پھیر کے تے عوام وال چہرہ کر کے بیٹھنا اے نبی پاک دی سنت ہے نبی پاک اس طرح فرما دے سن پر آج کم بڑے پیار دا نکتہ کڑے او کہندے نے جدو حضور نماز پڑھاندے سن نا تے کعبے وال رخ کر لیندے سن تے کعبے وال منہ کر کے اسی کہنے ہیں منہ طرف کعبہ شریف حضور کعبے وال ویکھ کے فرما دے سن تو ویکھ لے نماز پڑھ کے صحابہ وال منہ کر کے کہندے سن ہن تسی ویکھ لے سبحان اللہ فرق ہے پہلے کعبے وال منہ کر کے فرما دے سن تو ویکھ لے پھر صحابہ وال چہرہ انور کر کے فرما دے سن تسی ویکھ لو کیونکہ کعبے دا بھی کعبہ ہے سبحان اللہ کعبے دا کعبہ اس کعبے نو اسے کعبے نے کعبہ بنایا قبلہ کعبہ ساری کائنات دا قبلہ ہے پر کملی والے او نے جڑا اللہ دی بھی ذات تے او دی صفات دی توجہات دا مرکز تے قبلہ ہے کعبے دا وی قبلہ کملی والے دی ذات پاک ہے ایدے تے بے شمار مزید دلائل ہیں مگر چونکہ وقت ختم ہو گیا اللہ دی بارگاہ چ آخر تے دعا اللہ سانو سنیا سنایا عمل دی توفیق عطا فرمائے نبی پاک دی محبت اللہ ساڈے سینے دے درجہ گزین فرمائے آمین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین